आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी दूर करने के लिए वजीफ़ा बता रही हूँ। आपने क्या करना है कि पानी पर 7 मरतबा पढ़कर दम करें और मरीज़ को पिलाएं। बहुक्म अल्लाह ताला खांसी से निजात हासिल होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फ़तअल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम। ये दुआ पढ़िए और अल्लाह ताला पे इत्काद कीजिए। इंशाअल्लाह ताला आपको खांसी से आराम मिलेगा। अल्लाह ताला पर इत्काद कीजिए और ये अमल कीजिए।